देखिए अभी हम लोग के पास बारिश हो रहा है यहाँ पर। देखिए यहाँ से देखिए आप लोग रुके मंदिर पर अपना। देखिए यहाँ से देखिए सबको यहाँ पर है। देखिए यही एगो मंदिर हम लोग का है जो हम लोग अभी रुकते हैं यहाँ पर। कभी कभी सबको अनजान भी आके यहाँ रुक जाता है, कभी कभी माना भी नहीं करते हम लोग। देखिए ध्यान से देखिए बहुत ज़्यादा बारिश हो रहा है। देखिए यहाँ देखिए हवा जा रहा खत्म है यहाँ। देखिए छोटंकी यहाँ का मंदिर का है। देखिए बहुत सारा माता है बेचारा यहाँ पर।